हाय फ्रेंड्स कसे आहात फळा फुलांनी समृद्ध असलेले नाशिक एक महत्त्वाचे तीर्थक्षेत्र आहे नाशिकमधील सिन्नर तालुक्यात गारगोटी संग्रहालय आहे आशिया खंडातील पहिले आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे गारगोटी संग्रहालय के सी पांडे यांनी चाळीस वर्षांपासून गोळा केलेल्या नैसर्गिक खनिजे आणि रत्नांच्या नमुन्यांचा हा संग्रह आहे श्री पांडे यांच्या कित्येक वर्षांच्या परिश्रमामुळे संग्रहालयात आपल्याला निसर्गाची ही किमया पाहायला मिळते गारगोट्यांच्या विविध आकारातील रंगातील संग्रह थक्क करणारा आहे या संग्रहालयाला सरस्वती पुरस्कार सिन्नर गौरव पुरस्कार आदींनी गौरवलेले आहे गारगोटी संग्रहालयाला आपण भेट द्यावी या उद्देशाने हा व्हिडिओ तयार केलेला आहे गारगोटी संग्रहालयातील गाईड आपल्याला प्रत्येक गारगोटीविषयीची इत्तंभूत माहिती पुरवतात महाराष्ट्राच्या विविध भागातील आणि देशाविदेशातील कानाकोपऱ्यातून जमवलेली ही दगड़ मजे या गारोटा पर जो भी स्टोन है ये सब टोटल नेचुरल नैसर्गिक कुदरती और ये गर्मलावर से तैयार है ज्वालामुखी से महाराष्ट्र गुजरात राजस्थान कर्नाटक मध्य प्रदेश डक्कन पेटो डक्कन का पठार भाग सहद्र पर्व सातपुड़ा पर्वत पर पर। ये ढूंढा नहीं जाता है कुछ काम करते समा जैसे पाइपलाइन का काम वेल खोदने का काम खड़ी का, का, का डबर का, का तो जहाँ से मिला है वहाँ का नाम दिया है स्टोन का नाम दिया है ये मदार से पुरानी बहुत ही सॉफ्ट थोड़ा सा पुश करेंगे तो इसकी ड्यूटी जाएगी और पानी से धुलेंगे तो बह जाएगा बोलने के लिए स्टोन है ये अक्खा ही पीस है पीसे से जी अक्खा पीस है और ए सी पॉकेट रहता है छोटा बड़ा माउंटेन के अंदर वो जो माउंटेन जब ब्रेक होता है तभी समझ में आता है उसमें छोटे बड़े पॉकेट्स रहते हैं अभी ये मलार से कुराल मिलेगी बहुत ही सॉफ्ट थोड़ा सा कुछ करेंगे तो इसकी ब्यूटी जाएगी और पानी से धुलेंगे तो बह जाएगा बोलने के लिए स्ट्रॉन्ग यम नीलम का शमी नीलम का उपरत्न इसको हम कटेला जामुना बोलते हैं जो ब्राजील का इसके पीछे से सीमेंट कोटिंग और अपने यहाँ का काला पत्थर काफ़ी ये अपना अपने यहाँ का काला का पत्थर काफ़ी हैवी रहता है स्ट्रांग रहता है जो हम बिल्डिंग में रोड में यूज करते हैं और जलकाउं अपने को जो भी एफोफ्लाइट है शार्प ऐसा लगता है जैसे तरा सा हुआ बाकी जगह का कट ये भी एक ही पॉकेट था निकालते समय काफी टूट गया ये बड़ा पोर्सन है और उसी का टूटा देखते ऐसे पॉकेट रहता है ये भी आपको के ऊपर ये भी ग्रीन एफो फ्लाइटो वाइट क्या क्या फिर से मिनरल का नाम बोल रहे हैं हाँ मिनरल का नाम बोल रहे हैं ये भी आपको कई साइड में मिलते हैं टूटी पत्थर कैल्शियम खानवर शिव से तीस टेबल स्टेप है देर बाय और ये गेट है जंटा शोएम्बु गणपति शेर हाँ जस्ट इमेजिंग हम किस बात से देखें गणपति पे ये भी आपको ये ये देखो स्टोन का नाम है एपोपाइट वो इसमें अब वो आपको जो चॉकलेटी कलर है उसमें अलग अलग तरह के एलमेट इम्प्रोटी के कलर आ जाता है कापर आ गया तो ग्रीन कलर टिटी मंगने जाएगा पिंक कलर मैनी आयरन आ गया तो नीला, नीला। ये इसको सिवनर और शिरढ़ी बीच में वा भी पांग से और जितने बार इसको हम शिफ्ट करेंगे साफ़ सफ़ाई करेंगे उतनी तो कम हो जाता है और हाफ कलर तक आ जाता जिसको नहीं मालूम है

तो अल्ट्रा लाइट इसके ऊपर जब पड़ती नहीं तो कलर बदलता है लेकिन इसके ऊपर लाइट नहीं डालते, डालते नहीं। आप लाइट डालते हैं अभी लाइट वो ऑफ करने के बाद नॉर्मल लाइट ऑफ करेंगे फिर वो कलर बदलेगा ना वो आपको यूवी लाइट है उसके लिए यूवी और अंधेरा दोनों की जरूरत पड़ती है गिरेगा और हाथ को लगेगा जब अपने दिख आ, जब अपने को खून निकलना शुरू हो जाएगा तो समझेगा कि कर लगा करके इतना तेज तब तो तक तो तो दिखता तो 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 नहीं दिखता जिसको नहीं मालूम इसके बारे में वो लोग आग में भून के कूट करके इसकी रंगोली तैयार कर लेते हैं हां ना भैया आपको देखिए नासिक का नेचर का कमाल नेचर का और ये लाल वाला लाल वाला फ्लोराइट वो भी नेचुरल उसी उसी रूप में है पहली बार की इसका ऊपर का पकड़ करके ये आपको ये म्यूजियम का सबसे मोटा पॉकेट जलगांव से इसका वजन है डेढ़ सौ बाप रे वर्षी जोना उन सर ये शंखो बाकी इतने वेग-वेग है शंख गूगल में तो अपन तो हूं दगड़ा क्या हुआ, हुआ यहाँ पे पहले हाँ। नदी थी हाँ। बाद तो में फिर माउंटेन आ गया ये पत्थर के रूप में कन्वर्ट हो गया ये तो नगर हाँ। से अमल करावरी से पन्ना जैसा पन्ना जैसा ये बोट शेप है औरंगाबाद से पोखर ये अगर ये डांडे अगर टूटेगा ना आपको जैसे ट्यूबलाइट खोखला रहता है ना पोल ट्यूबलाइट में पर मैसेकम से ये लोखंड को बॉल का शेप दे दिया ये वाला से इसको डायमंड पूरा मतलब उसको फिर पॉलिश देके ये कर अनकट डायमंड हाँ ये पिंक कलर अभी तक हमने व्हाइट देखा था हाँ। और जो आपको उसको कल बोल रहे हाँ। थे ना पिंक जैसा ये हम लोगों पे ही दिख रहा है देखते हैं है ना जैसे सच्ची में ए वाई एलोवी रजिस्टर है ना क्या कुदरत है ना कुदरत कुदरत

अब फ्लोराइड बिच्छू के शेप में और रंगवा से ये टूटा है ये सॉलिड है, है। बाकी सब बोन बोन में रो डायनासोर का अंडा है हाँ वो पेपर में आता है आया था ना वो गुजरात का जो है ना वहाँ पर मिला हुआ था टुकड़े टुकड़े ना रहे थे थोड़ा पूर्ण डायनासोर टुकड़े बोन मारो डायनासोर ये टेस्ट कर रहा है गोले का पीपल जलवा और ये हाथी के जो पूर्व थे बंगाल तक कन हाथी वाला नॉट अंदर का 40 मिलियन इयर्स का चेंज था हाथी ये वाकेन बमस ये मेटवाइट मैंने सुना है से ये आपको कोकण के किनारे गए

ग्रीन ने पकड़ा है आप कोई से डंडू की टिकट है और ये ऊपर पक्षी है ऑलरेडी सेफ है उसके इस इसको सेफ के लिए इधर कहां गए केंद्र में इधर ऊपर से नहीं हां अभी ऊपर हे सांगा इकडे ये एक वाच कण तमेना दिस ऐसे सिंगल एक पीस में हमने प्रॉपर्टी जी बोलते हैं बाहर किसने देखा हमारे से हां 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 वो बने ये जो डोसा है से ये hmm, कितनी सुंदर बनोली ग्रीन एमनचरी अच्छा ग्रीन एमनचरी ये काय है ग्रीन एमनचरी डगर का ग्रीन ग्रीन एमनचरी

50 देसे देसे अगर गंदबे जी जब सिंबल चाहे उसकी परसेंट वो ही है सिंबल आठ इसी परसेंट वो इसी पर अपना मौत मौत पन्ना ये टाइम ये लाइट लगला है जैसा ना लाइट हीरो आदि से लाइट है ये टेटनी जाता हो जाए डिफिकल्ट मेन जो टुकड़ा था उसका फोटो मेन टुकड़ी में से देश परेश

आशिया खंडातील पहिल्या आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्या गारगोटी संग्रहालयाला जरूर भेट द्या